खांसी और गला बैठा हुआ है, बस 1 चम्मच शहद में कुछ बूंदें अदरक रस मिलाइए और दिन में 2 बार चाट लीजिए या गर्म पानी की भाप लीजिए। गला खुलेगा और खांसी भी दूर होगी। अगर आपको खांसी कई दिन से है और ये नुस्खा लेने पर भी आपकी खांसी नहीं जा रही हो तो डॉक्टर से संपर्क करना ज़रूरी है। देसी नुस्खे नॉर्मल इलाज के लिए होते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। ऐसी और वीडियो देखने के लिए जुगाड़ू हकीम को सब्सक्राइब करें।